हेलो हेल्दी सोल। आज हम बात करेंगे फ्लू के ऊपर, जो घर घर में आजकल सर्दी ज़ुकाम बुखार का सिलसिला है। ये सीजनल फ्लू है या इसकी वजह कुछ और है? पूरी जानकारी के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। आजकल कुछ हफ्तों से ये वायरस कॉकटेल काफ़ी चर्चे में है। तो क्या है ये वायरस कॉकटेल जो कोलकाता के लोगों को, वेस्ट बंगाल के लोगों को और पूरे इंडिया के लोगों को परेशान कर रहा है और बहुत बड़ी तेज़ी से फैल रहा है? एक्सपर्ट्स की माने तो ये जो वायरस कॉकटेल है, ये एक वायरस नहीं बल्कि बहुत सारे वायरस का मिक्सचर है जो सबको, हज़ारों लोगों को इफ़ेक्ट कर रहा है, जिसकी वजह से बच्चे बड़े सभी बीमार पड़ रहे हैं, हॉस्पिटलाइज हो रहे हैं। ये ज़्यादातर लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इन्फेक्ट कर रहा है और मरीज़ों के स्वैब सैंपल्स जो जनवरी 2003 लास्ट महीने में लिए गए हैं, तो उसमें से पता चला है कि इसमें मरीज़ों में, एक ही मरीज़ में बहुत सारे वायरस पाए जा रहे हैं। और वो ज़्यादातर जो कॉमन वायरसेस हैं वो एडिनो वायरस है, मेटान्यूमो वायरस है, पैरा इन्फ्लुएंजा है, बोका वायरस, रेहिनो वायरस है। कुछ डॉक्टरों का कहना है इन्फ्लुएंजा H3N2 वायरस कुछ मरीज़ों में मिल रही है, जो रेस्पिरेटरी डिजीज़ेस, सांस की तकलीफ़, ये सब बीमारियों की वजह है। और कुछ मरीज़ों में न्यूमोकोकस बैक्टीरिया भी पाया जा रहा है, जिसकी वजह से निमोनिया हो सकता है और ब्लड में इन्फेक्शन होता है। ब्लड में इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये किस महीने में ज़्यादा होता है, कब इसकी शुरुआत होती है? इसकी शुरुआत अक्टूबर महीने में होती है और ज़्यादातर दिसंबर से फरवरी तक ये पीक में रहता है। ज़्यादातर एक्सपर्ट्स बताते हैं जाड़े और बरसात में फ्लू ज़्यादा होती है। तो इस 2 महीने में डॉक्टर्स की सलाह से इन्फ्लुएंजा वायरस की जो वैक्सीन आती है वो उम्र दराज लोग हो, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड पेशेंट हो, उनको ज़रूर से लेना चाहिए। इसके अलावा जो ये है कि जब एक इंसान को इन्फेक्शन हो रहा है तो पहला जो सिम्टम्स आ रहा है वो 2 से 4 दिन बहुत हाई इफ़ेक्ट रहता है उसका। तो उससे कोई कांटेक्ट में, पेशेंट के कांटेक्ट में कोई आता है तो उसको इन्फेक्शन हो सकता है। मतलब ये हाईली कॉन्टेजियस है। उस वक्त ज़्यादा पेशेंट दूसरे को इन्फेक्ट कर रहा है। ये 4 से 7 दिन तक भी रह सकता है। और अभी तो जो खांसी है 100 दिनों तक भी इसके साथ रह रही है। ये जो खांसी है 100 दिनों की, इसको वुपिंग कफ भी नाम दिया जा रहा है। इसमें बहुत ही अनकंट्रोल्ड खांसी होती है और बीच में साई साई की आवाज़ होती है। पेशेंट सांस लेने में उसको तकलीफ होती है तो बीच में साई साई की भी आवाज़ आती है, वीजिंग साउंड आती है। तो इसको वुपिंग कफ या पर्टोसिस कहते हैं। इसका जो ये सिर्फ कोलकाता और वेस्ट बंगाल या फिर इंडिया को ही नहीं परेशान कर रहा है, ये ग्लोबल मसला है, ये ग्लोबली फैल रहा है ये चीज़। और एक्सपर्ट्स की राय है कि पर्टोसिस का बूस्टर डोज हर ग्रोइंग बच्चे को दिया जाए। अब चले आते हैं कि इसके साइन और सिम्टम्स क्या हैं। इसके मेन जो साइन सिम्टम्स हैं वो स्टार्ट होते हैं गले से, सोर थ्रोट, गले में खिंच, गले में खराश, गले में दर्द, आसपास के लिम्फ नोड फूल जाना। उसके बाद होता है सर में हेडेक, सर का भारीपन, सर में दर्द। 100 से ज़्यादा, 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा आपका टेम्परेचर रहेगा। साथ में ठंड भी लग सकती है। कमज़ोरी, फटीग, मतली, रनिंग नोज़, नाक से पानी बह रहा है, नाक बंद हो जा रहा है। मतली, नोज़िया, वॉमिटिंग के साथ साथ बच्चों में डायरिया भी देखा जा रहा है। खांसी और छींक ये सब हो रही है। साथ में कफ भी उठ सकता है या नहीं भी, किसी किसी को ड्राई कफ भी हो रहे हैं। साथ में चेस्ट में बहुत ज़्यादा कंजेशन या भारीपन महसूस हो रहा है। और सीवियर केसेस में तो लोग सांस भी नहीं ले पा रहे हैं। तो अब इसका ट्रीटमेंट क्या है? चलिए ट्रीटमेंट में आ जाते हैं। ये हो गया साइन और सिम्टम्स की, ऐसे इसकी शुरुआत होती है। अब इसके ट्रीटमेंट में सबसे पहले तो हमें, अगर हम इन्फेक्टेड हो गए हैं, घर में रहना सबसे बेटर है। आइसोलेशन में, अकेले में रहें, रेस्ट लें प्रॉपर और ज़्यादा से ज़्यादा सोएं। याद रखें, जितना आप सोएंगे उतने जल्दी आप ठीक होंगे। नेक्स्ट हो रहा है, आप अपने आप को प्रॉपर हाइड्रेट रखें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, अच्छा खाना खाएं, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें। ब्रीदिंग एक्सरसाइज आप बहुत रिलैक्स फील करेंगे, मसल्स भी रिलैक्स होगा और जो चेस्ट में जो तकलीफ है वो भी कम होंगे। फल, सब्ज़ी ये सब अपने डाइट में शामिल करें। गले में खराश है तो नमक पानी, हल्का गर्म नमक पानी से गार्गल करें।
बच्चों में बहुत ज़्यादा सांस की तकलीफ़ या बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है या चेस्ट कंजेशन है तो उन्हें नेबुलाइज्ड कराएं। अपनी नाक के कंजेशन के लिए, नाक बंद हो जा रहा है तो उसके लिए वेपर का इन्हेलेशन कर सकते हैं। ओवर द काउंटर कुछ मेडिसिन्स मिलते हैं, उसको आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि होता है एंटीपायरेजेसिक, जो दर्द, सर में दर्द, बदन में दर्द के लिए। एंटी हिस्टामिन मतलब एंटी एलर्जिक रनिंग नोज के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन याद रखें एंटी वायरल और हाई फीवर के लिए कोई भी दवा डॉक्टर के कंसल्टेशन के बगैर नहीं यूज़ करें। उसके बाद आप घर में हर्बल टी, जिंजर, तुलसी, उसमें थोड़ा नींबू डालकर, हनी डालकर, अगर आप डायबिटिक नहीं है तो हनी ऐड कर सकते हैं, उसे यूज़ कर सकते हैं। हॉट सूप भी पीने से बहुत आराम मिलेगा। ये सब हो गया ट्रीटमेंट अगर आप इन्फेक्टेड हैं। अगर आप इन्फेक्टेड नहीं हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो हम प्रिवेंट कैसे करें? प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। तो इससे बचने के लिए आपको मास्क का यूज़ करना है। आप इन्फेक्टेड हो नहीं हो, मास्क यूज़ करें ताकि आपसे दूसरे को भी इन्फेक्शन ना हो, दूसरे से आपको इन्फेक्शन ना हो। हाथ प्रॉपरली धोना है साबुन से। खाने से पहले और बाहर से आकर एक बैलेंस डाइट लेना है, अच्छे से खाना खाना है, साग सब्ज़ी फ्रूट्स उसमें शामिल करना है, एक्टिव लाइफस्टाइल अपनाना है, एक्सरसाइज करें, मेडिटेट करें, वॉकिंग करें, जॉगिंग करें, प्रॉपर नींद लें। नींद बहुत ही ज़रूरी है। सोएंगे आप तभी आप दूसरे दिन काम के लिए और आपका माइंड, बॉडी सब रेडी रहेगा। अपने आप को हाइड्रेट रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। अगर आप चाय कॉफ़ी के आदी हैं तो उसको कम करें और उसके जगह डिटॉक्स टी इस्तेमाल करें। डिटॉक्स टी की बहुत सारी रेसिपी मैंने इंस्टाग्राम में दे रखी है, तो आप हमको मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। अगर 5 से 7 दिन से ज़्यादा आपकी बुखार है तो ज़रूर से ब्लड टेस्ट करना है, ओके। और ईयरली एक बार इन्फ्लुएंज़ा का वैक्सीन लेना है और यंग चिल्ड्रन को पर्टूसिस का भी वैक्सीन बूस्टर डोज दिलाना है। अगर बुखार के साथ साथ कुछ रैशेज़ है आपके या रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है तो ज़रूर से डॉक्टर को कंसल्ट करें, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। होप आपको ये सब इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके मुझे बताएं कि वीडियो कैसा लगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हेल्दी रहें, खुश रहें और अपने आप का ख्याल रखें। थैंक यू सो मच। थैंक्स फॉर वॉचिंग।